तिजोरी से खजाना निकल रहा है क्या? इतना सर आपने अकेले ने पकड़े हो? 2 पीस रियाज भाई, बाकी पूरा नहीं। भाई साहब, सारी एक वैरायटी की मच्छी है। हाँ रेहू है, ये लालू है। ये चपटी वाली लालू है। हाँ इसमें काटा कम है। सही है सही है। आज तो सच में कमाल कर देता है बॉस। मार्केट चले बेचने? बेचने के लिए ये वाले रियाज भाई पकड़े, हाँ और ये वाली हाँ। बस, बाकी पूरा मैं। आइच, माहौल है माहौल है। और मुझे कौन सा मिलेगा? कौन सा खाओगे? ये बगैर कांटा वाला। हाँ, एक लालू दे देना बिगर कटा वाला, और एक रुई दे देना, ठीक है? तो ये दो, ये दो। कोई भी दे दो, एक अच्छा सा। 2 मेरे लिए दे दो, बाकी सब आप लोग रख लो। ये देता तो साला इसमें कांटा कम होगा क्या? ये रोही होगी, कतला है, मिक्स दिख रहा है। दोनों पप, 2 पप होंगे तो ये लालू हो जाएंगे 2 में। हाँ हो जाता। कि लालू और एक दे दो। क्या करेंगे इतना? आप लोग दोनों जन भी हो ना। मेरे को क्या है, मेरे को क्या है? एक ले लूँगा तो हो जाता, एक लालू ले लूँगा, बाकी रियाज भाई कितना हो जाएगा।